दोस्तों, आज मेरी दादी मेरी माँ से कहती है, तुम बहुत लोगों के सामने आर्टिस्ट बनती हो। आज तुम हमारे इस खाली पड़े कोने को सजाओ और कोई ऐसी डिजाइन बनाओ जिसे देखकर पूरे मोहल्ले की औरतें देखकर चौंक जाएं। वो बहुत हर बात पर मेरा मजाक उड़ाती है। तो माँ कहती है, ठीक है माँ जी, मैं आज हमारे घर पर एक ऐसी चीज बना दूंगी जो देखने में सबसे सुंदर हो और आसपास किसी के घर में भी ऐसी कोई चीज ना हो। तो दोस्तों, दादी कहती है, ठीक है, तुम मेरी इज्जत का ध्यान रखना, सबके सामने मुझे शर्मिंदा मत करना। तो दोस्तों, माँ पूरे जी जान से मेहनत कर रही है और अब माँ की मेहनत रंग लाई। लेकिन उससे पहले रुक जा बच्चे, मैं शेरा वाली माता हूँ। तू मेरी वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर और कमेंट में जवाब जय माता दी लिख। मैं तेरे सारे दुख दर्द दूर कर दूंगी, यह मेरा वचन है। तो दोस्तों, मेरी माँ का डिजाइन बनकर तैयार है। आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना।